बढ़िया नस्ल के इनके प्योर पिल्लो हो तो 15-20 हज़ार की पिल्ला। अरे भैया ऐसी पल जाए वही बहुत है, भगवान जी की कृपा से। लो जो इतना पिल्ला फिल्लन की इनकी, इसकी तो नसबंदी कर रखी है। क्या है इनमें? दोनों हैं। ये कुत्ता तीसरा कौन सा है? भैया उससे हार्ट अटैक हो गया। तुम्हारा लो बैठा बैठा ही 2 मिनट में ही। हमारी ऐसी हो रही जर्मन शेफर्ड की है। अच्छा। बुखार होगा, इंजेक्शन भी लगा।